full of God's promises for our lives, but they come to pass when we believe that when God says it is, it is. When the Lord says it is, it is. When the Lord says it's done, it's done. He's the Almighty Creator. Saved, you're saved. Believe and trust his word now, 'cause his word will never fail. Your word will never fail you. Your promises are true. To believe and trust in your word, Lord, is all we've got to do. When the Lord says it is, it is. When the Lord says it's done, it's done. He's the Almighty Creator, truthful, holy one. When he says you're the head and not the tail, when he says that blessings will prevail, he's got the power to do it. So delighted to be with you once again. हम बहुत ही प्रसन्न हैं आपके साथ एक और बार मिलने. Looking at Hebrews 11. इब्रानियों के पत्र उसके 11वें अध्याय को देखते हुए. Abraham. और अब्राहम के बारे में देखते हुए. We finished verse 8. और 8वें आयत को हमने पूरा किया. We're getting into verse 9 and 10 and 11. और आज हम देखेंगे 9, 10 और उसके 11वें आयत को. By faith he sojourned in the land of promise as in a strange country, dwelling in tabernacles with Isaac and Jacob, the heirs with him of the same promise. इब्रानियों के पत्र 11वां अध्याय उसका 9वां आयत. विश्वास ही से उसने प्रतिज्ञा किए हुए देश में पराये देश में परदेशी के समान रहकर इसाक और याकूब समेत जो उसके साथ उसी प्रतिज्ञा के वारिस थे तंबुओं में वास किया. For he looked for a city which hath foundations, whose builder and maker is God. क्योंकि वह उस स्थिर नींव वाले नगर की बाट जोहता रहा जिसका रचने वाला और बनाने वाला परमेश्वर है. So we see here when Abraham left his own land in the Ur of the Chaldees and came to the city of Canaan and dwelt there, the founder and builder of that city is God himself, he says. जब अब्राहम उस कसदियों के नगर ऊर को छोड़कर उस कनान देश में आकर रहने लगा तो वहां पर वो कहता है कि यहाँ का रचने वाला और बनाने वाला वो सर्वसामर्थी परमेश्वर खुद ही है. And he dwelt in tents. He was like a nomad who was going from place to place, dwelling in tents with Isaac and with Jacob. वो एक बंजारे के समान था, एक स्थान से दूसरे स्थान की ओर जाकर इसहाक और याकूब के साथ तंबुओं में रहता था. All because God called him and promised him he was willing to listen, obey and come. वो आज्ञा का पालन करके उसकी आज्ञा का मानते हुए हम देखते हैं उसको सुनकर वो बाहर आता about है. Sarah in verse 11. और 11वें आयत में सारा के बारे में वहाँ पर कहता है. Through faith Sarah herself received strength to conceive seed. So it is not only Abraham, Sarah also received by faith strength to bring forth Isaac into this. विश्वास से सारा ने आप बूढ़ी होने पर भी गर्भ धारण करने के सामर्थ पाई. तो वहाँ पर हम देखते हैं अब्राहम केवल नहीं मगर सारा She was delivered of a child when she was past age because she judged him faithful who had promised. जिस प्रकार प्रतिज्ञा किया वो परमेश्वर उसको विश्वास योग्य ठहरता है. और हम देखते हैं उस सारा के अंदर में जो समय बीत चुकी थी फिर भी इसाक को जन्म देता है. So God gave her supernatural strength. परमेश्वर अलौकिक सामर्थ्य उनको दिया था. She was the one who laughed when the angel of the Lord came with Jesus and visited Abraham in Genesis chapter 18. उत्पत्ति 18 में देखते हैं कि यीशु के साथ स्वर्गदूत वहां पर आता है. उस समय सारा वहां पर हंसती उन बातों को सुनकर. How can I have
pleasure with my Lord and how can I conceive? I'm 90 years old. वहाँ पर कहते किस प्रकार अपने स्वामी के साथ में उस प्रकार हो सकता है क्योंकि मैं 90 वर्ष की उम्र में हूँ. But here God does not record her faults. लेकिन वहाँ पर उन गलतियों को परमेश्वर गिनता नहीं है. Instead, it's talking about how she walked in faith later on, receiving strength and bearing seed because she judged God faithful who had promised. उसके बदले में हम देखते हैं कि कितना विश्वास योग्यता के साथ वो चलती है, जिस प्रकार उसने उस प्रतिज्ञा को प्राप्त किया था उस परमेश्वर की ओर से. Now, do you know God as a faithful God in your life? क्या आप जानते हैं अपने जीवन में कितना विश्वास योग्य आपका परमेश्वर है? Has he been faithful to you? क्या वो आपके साथ विश्वास योग्य था क्या? Has he been good to you? क्या वो आपके साथ भला था? Just count the blessings in your life and see for yourself. उन आशीषों को आप गिने जो आपके जीवन में परमेश्वर ने किया. The breath that you breathe, और जिस प्रकार का श्वास आप लेते हो, gift from God. वो परमेश्वर की ओर से एक तोहफा है. The fact that you're able to listen to this broadcast is a gift from God. परमेश्वर की ओर से एक तोहफा है कि ये सच्चाई इस बात इस प्रकार आप कार्यक्रम को सुनते हैं. The more you say God is good to me, the more you are ready to experience goodness of God. जितना आप अपने आप से कहते हैं कि परमेश्वर भला है, उतनी परमेश्वर की भलाई को आप अनुभव करेंगे. So like Sarah, you will receive supernatural strength. सारा के समान आप भी अलौकिक सामर्थ को प्राप्त करेंगे. You say the one who promised this word is faithful to fulfill it. कि जिसने आपको प्रतिज्ञा किया वो उसको करने के लिए विश्वास योग्य है. Therefore, जब आप कहेंगे. Sprang there even of one, and him as good as dead, so many as the stars in the sky in multitude, and as the sand which is by the seashore innumerable. इस कारण एक ही जन से जो मरा हुआ सा था आकाश के तारों और समुद्र के तीर के बालू के समान अनगिनत वंश उत्पन्न हुए. Now what he's saying is because they believed in God. क्योंकि उन्होंने उस परमेश्वर पर विश्वास किया. God has raised up this Jewish nation. परमेश्वर ने उन यहूदियों के उस गोत्र को बढ़ाया. One man called Abraham. और एक व्यक्ति जो अब्राहम के नाम पर जाना जाता है, जो परमेश्वर पर विश्वास किया. That he was faithful to fulfill the promise. और वो विश्वास योग्य था उस प्रतिज्ञा को पूरा करने के लिए. Not only as many as a seed, as many as the stars in the sky. न केवल उस वंश जो आकाश के तारों के समान है. Also as new innumerable as the sand of the sea. समुद्र के तीर के बालू के समान अनगिनत थे वो सब. Countless people. और उस प्रकार अनगिनत लोग के समान. Are the sons of Abraham by faith. और विश्वास के द्वारा वो अब्राहम के संतान थे. When we believe in Jesus, जब हम यीशु मसीह पर विश्वास करते हैं, we become sons of God, और हम परमेश्वर के संतान बन जाते हैं, we are the seed of Abraham. और तब हम अब्राहम के वंश के तौर पर कहलाते हैं. Let's read from Galatians chapter 3. आइए हम कुछ पढ़ें गलातियों के पत्र उसके तीसरे अध्याय से. Let's see who we are. और हम यहाँ पर देखेंगे कि किस प्रकार वो हमारे बारे में लिखा है. Verse 26 onwards. उसके 26वें आय से. For we are all the children of God by faith in Jesus Christ. विश्वास के द्वारा जो मसीह यीशु पर परमेश्वर के संतान हैं. As many as of you have been baptized into Christ, have put on Christ. तुम में से जितनों ने मसीह में बपतिस्मा लिया है, उन्होंने मसीह को पहन लिया है. There is neither Jew nor Greek, there is neither bond nor free, there is neither male nor female, for you are all one in Christ Jesus. 28वां पद. अब ना कोई यहूदी रहा और ना यूनानी, ना कोई दास, ना स्वतंत्र, ना नर, ना नारी, क्योंकि तुम सब मसीह यीशु में एक हो. Verse 29 is so important. 29वां पद बहुत ही महत्वपूर्ण है. And if he be Christ, और यदि तुम मसीह में then हो, are ye Abraham's seed, तब तुम अब्राहम के वंश हो, and heirs according to the promise, और प्रतिज्ञा के अनुसार वारिस भी हो. Do you believe that? क्या आप विश्वास करते हैं उसे? क्या आप उसे कबूल करते हैं? Expecting to enjoy being an heir of God? क्या आप आशा करते हैं उस आशीष को प्राप्त करने के लिए परमेश्वर के वारिस हैं? Have you ever said, I am the seed of Abraham? क्या आपने कभी अपने आप को कहा कि मैं अब्राहम का वंश हूँ? Just like Abraham was blessed in all things, जिस प्रकार अब्राहम सभी चीजों में आशीष को प्राप्त किया, I am also going to be blessed like Abraham. मैं भी उसी प्रकार आशीषित होऊंगा. Those who are of faith are blessed like Abraham. जो कोई उस विश्वास पर ठहरे हैं, वो सभी अब्राहम के साथ आशीषित हैं. In fact, the Bible says in another place in Galatians that he is an heir of the world. Abraham is an heir of the world. दूसरी एक आयत में गलातियों में इस प्रकार कहता है कि अब्राहम इस संसार के वारिस के समान. And if you are really believing that you are the seed of Abraham, just because he is your father of faith, you're going to enjoy just like Abraham did everything that God wants to bless you with. अगर आप उसी प्रकार विश्वास करते हैं कि आपका पिता अब्राहम है, उस वारिस को आप भी प्राप्त करेंगे अपने जीवन में. And life becomes so beautiful because you're walking with God just like Abraham did.
और आपका जीवन खूबसूरत हो जाएगा उस यीशु के पीछे अनुकरण करते हुए जिस प्रकार अब्राहम को आशीष परमेश्वर ने दिया था। और ना केवल वही केवल यू नो अब्राहम लिव्ड बाय ग्रेस। आप जानते हैं कि अब्राहम अनुग्रह के द्वारा जीवित रहा। He did not live under the law. और वो व्यवस्था के अधीन में ना रहा कभी। He came through Moses. व्यवस्था आया मूसा के द्वारा। Abraham lived under the grace covenant. अनुग्रह की वाचा के अधीन में रहा था अब्राहम। You and I are enjoying the grace covenant even today. और आज भी आप और मैं उस अनुग्रह की वाचा के अनुभव में हैं। Call yourself the seed of Abraham. अपने आप को कहें कि मैं अब्राहम के वंश का हूँ। Heirs according to the promise. और प्रतिज्ञा के अनुसार उसका वारिस हूँ मैं। As you call yourself that, जिस प्रकार आप अपने आप को कहेंगे उन बातों को। Enjoy the inheritance Jesus came to give you. और उस यीशु जो आया उस वारिस को देने के लिए उसका आप अनुभव करते रहें। You will lack in nothing. आपके जीवन में कोई चीज की कमी नहीं होगी। Just like Abraham. जिस प्रकार अब्राहम। Even after he was 100 years old, he had Isaac. Then Sarah died and he married again and he had 6 children. 100 साल के बाद इसहाक का जन्म होता है, उसके बाद सारा की मृत्यु होती है, फिर से वो विवाह करके उसके द्वारा उसको 6 संतान फिर से होते हैं। Youth was renewed like the eagle. उसकी जवानी पुनर्स्थापित की गई थी उस उकाब के समान। Because God touched him. क्योंकि परमेश्वर ने उसे छुआ था। The reason why God touched him was because he chose to believe in God. क्या कारण था कि उस प्रकार विश्वास करने में, क्योंकि उसने सभी चीजों पर विश्वास किया। So if you believe, अगर आप विश्वास करते हैं तो another place in James it says Abraham was a friend of God. दूसरे जगह में याकूब में इस प्रकार कहता है कि अब्राहम का मित्र था परमेश्वर। He came to share secrets with Abraham. और वो अब्राहम के पास आता है गुप्त बातों को बताने के लिए। God was going to destroy Sodom and Gomorrah. परमेश्वर सोदोम और गोमोरा को नाश करने जा रहा है। I will not hide this from Abraham. और वो कहता है कि मैं अब्राहम से इसे छुपा कर नहीं रखूंगा। I will come and share this with Abraham. मैं आकर उस अब्राहम के साथ बातूंगा। Abraham interceded for the cities of Sodom and Gomorrah. और अब्राहम बिचवाई करता है सोदोम और गोमोरा के लिए। His nephew Lot was there. और उसका भांजा जो लूत वहां पर रहता था। And he wanted to rescue Lot. और वो चाहता था कि लूत को वहां से बचा ले। He interceded for the cities of Sodom and Gomorrah. और सोदोम और गोमोरा उस शहर के लिए अब्राहम बिचवाई की प्रार्थना करता है। Lord, if there are 10 righteous people, will you stop from destroying Sodom and Gomorrah? प्रभु, अगर वहां 10 धर्मी हैं, तो उस नगर को नाश से बचाएगा क्या? And God agreed with Abraham. और वहां पर सहमत होता परमेश्वर अब्राहम के साथ। He came and supped with Abraham. Abraham made an offering he boiled meat and he made got ready a meal for God. और वहां पर हम देखते हैं कि वह परमेश्वर के साथ संगति करता है और भोजन भी उसके लिए तैयार करता है। And he ate with the Lord. और अब्राहम परमेश्वर के साथ भोजन करता है। Today Jesus is saying, आज यीशु कहता है इस प्रकार, I am knocking at the door of your heart. मैं आपके हृदय के दरवाजे को खटखटा रहा हूँ। अगर अपने हृदय के द्वार को खोलते हो तो मैं आपके साथ भोजन करूंगा। I will come and dwell in you. मैं आकर आपके साथ वास करूंगा। I will be your God and you will be my people. मैं तेरा परमेश्वर हूंगा और तुम मेरे संतान होंगे। Imagine with Abraham he ate only once. और इस प्रकार एक ही साथ उसके साथ भोजन किया। Three times, as many times as you eat. जितने समय God says, I will eat with you. और वहां पर हम देखते हैं कि 3 बार आप खाते हो उतनी बार परमेश्वर आपके साथ बैठकर भोजन करेगा। So we can really enjoy the presence of the Lord. परमेश्वर की उपस्थिति में हम आनंदित हो सकते हैं। And not only that, all the blessings that come with it. Whenever God visited people, he blessed them. न केवल वो, जब कभी परमेश्वर किसी के पास गया, वहां सब उस व्यक्ति को आशीष का कारण हम देखते हैं। The secret is you need to walk by faith. गुप्त बात है, आप विश्वास से परमेश्वर के साथ चलें। You can't see God. आप परमेश्वर को देख नहीं सकते। You can experience him. आप उसे अनुभव कर सकते हैं। Talk to him by faith. और विश्वास के साथ बातें करें उससे। Offer yourself to him by faith. विश्वास के द्वारा अपने आप को समर्पित करें परमेश्वर। Open the door of your heart by faith. विश्वास के द्वारा अपने हृदय के द्वार को आप खोलिए। Heart can be cleansed by faith with the blood of Jesus. विश्वास के द्वारा उस यीशु मसीह के लहू के द्वारा आपके हृदय को धो दिया जा सकता है। You can call yourself the seed of Abraham. विश्वास के द्वारा आप कह सकते हैं कि मैं अब्राहम का संतान हूँ या वंश हूँ। You can say, I'm blessed with faithful Abraham. मैं आशीषित हूँ उस विश्वास योग्य अब्राहम के साथ। heir of God. और मैं परमेश्वर का वारिस हूँ। Joint heir with Christ. और मसीह के साथ सहवारिस हूँ। If you believe, God's promise is true. और जिस प्रकार आप विश्वास करेंगे, परमेश्वर की प्रतिज्ञा सच्चा है। Verse 13 says. 13वां आयत इस प्रकार कहता है। All died in faith. वे सब विश्वास ही की दशा में मरे। Not having received the promises. उन्होंने उस प्रतिज्ञा की वस्तुएं नहीं पाई। But having seen them afar off. पर उन्होंने दूर से देखा भी नहीं। And were persuaded of them and embraced them and confessed that they were strangers and pilgrims on this earth. आनंदित हुए कि मान लिया कि हम पृथ्वी के परदेशी और बाहरी हैं। See, Abraham was a prophet.
और अब्राहम एक नबी था। He knew that Jesus was coming. और वो जानता था यीशु मसीह आएगा। When he offered his son Isaac. जब उसने इसहाक को बलि किया। On Mount Moriah. और उस पहाड़ मोरिया पर। He saw the ram caught in the thicket. और उसने देखा कि उस झाड़ी के बीच में वो भेड़ फंसा हुआ है। God revealed and opened his eyes on him to show him that was his son who was going to be offered for the sin offering of the whole world. परमेश्वर ने उसके आंखों को खोल दिया और इस प्रकार दिखाया कि ये मेरा पुत्र है जो सारे जगत के लिए एक बार बलि किया जाएगा। That's why Jesus said. इसीलिए यीशु ने कहा, Abraham saw my day and he was glad. अब्राहम ने देखा था उस दिन को और वो आनंदित था। Abraham knew Jesus was coming. अब्राहम जानता था कि प्रभु यीशु मसीह आने वाला है। See John 8 and 56. और यूहन्ना 8:56 में इस प्रकार कहती है, Your father Abraham rejoiced to see my day. He saw it and was glad. तुम्हारा पिता अब्राहम मेरे दिन देखने में आशा में बहुत मगन था और देखकर आनंदित When किया। Did Abraham see Jesus? कब अब्राहम ने यीशु को देखा था? On Mount Moriah. उस मोरिया के पहाड़ पर। Same mountain on which Jesus was crucified. और वही पहाड़ पर जहां पर यीशु को क्रूस पर चढ़ाया गया था। When God showed Abraham, when he offered his son Isaac on Mount Moriah, God showed Abraham that his son was going to be offered. और वहां पर जब अब्राहम अपने पुत्र को बलि किया, जो इसहाक को, तब परमेश्वर ने दिखाया कि मेरा पुत्र इसी पहाड़ पर जरूर बलि किया जाएगा। They received the promise. उसने प्रतिज्ञा को ग्रहण किया। But they did not see the promise fulfilled. मगर उन्होंने नहीं देखा उस प्रतिज्ञा पूरा होते हुए। They saw the promise going to be fulfilled later on. और वो देखा कि ये सभी प्रतिज्ञा बाद में जरूर पूरा होगी। No, Abraham was in paradise when Jesus visited him and set the captives free. और अब्राहम अधोलोक में था जहां पर हम देखते हैं कि यीशु जाकर जो बंधवाई में थे उन सभी को बंधवाई से छुटकारा दिया। He led captivity captive. परमेश्वर का वचन कहता है जो बंधवाई में थे उन सभी को उस बंधवाई की अवस्था से दूर किया और उनको वापस स्वर्ग में ले गया। Abraham was there at that time. और अब्राहम उस समय वहां पर था। And we saw the story Jesus told about the rich man and Lazarus. और हमने देखा जिस प्रकार यीशु कहा उस अमीर व्यक्ति और उस लाजर के बारे में जो कहानी थी। We saw Lazarus, the poor man with sores, when he died, he went into the bosom of Abraham in paradise. और हमने देखा जिस प्रकार लाजर जो एक भिखारी था और बहुत घावों के साथ था मगर मृत्यु के बाद वो अब्राहम के गोद में बैठते हुए वहां पर हम देखते हैं। He went into the bosom of Abraham. और उसने गया अब्राहम के गोद में। The rich man cried out from hell. और वो अमीर व्यक्ति उस नरक से चिल्लाने लगा। He said, "Please send this poor man Lazarus to my house." उसने कहा कृपया करके लाजर को मेरे घर में भेजे। Send him to me that he may dip his finger into some cold water and put it on my mouth. उसको मेरे पास भेजे ताकि वो अपनी उंगली को पानी में डुबोकर मेरे जीभ को ठंडा करे। Abraham said, "There is a gulf between you and me." और वहां पर कहता है कि अब्राहम और मेरे बीच में बहुत ही फर्क है। You can see us, but we cannot come there. You cannot come here. और हम आपको देख सकते हैं मगर आप यहाँ नहीं आ सकते और मैं आपके पास नहीं आ सकता। And I cannot send anyone who is dead back to earth to tell about the good news. कोई भी मृत व्यक्ति को वापस उस जगत में नहीं भेज सकता कि इस शुभ संदेश को वहां पर सुनाने पाए। No, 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 no. The ones who are there must believe the prophet. और जो कोई वहां पर है उन नबियों के वचनों पर विश्वास करते रहे। They must believe the word of God. आप उस वचन पर विश्वास करें। And then good things will begin to happen to them. तब उसके बाद भलाई की बातें उनके साथ घटेंगी। What happened? Abraham saw these promises fulfilled afar off. और हम देखते हैं अब्राहम उन प्रतिज्ञा को पूरा होते हुए उसके बाद में। He was persuaded of them. मगर उसी की ओर वो लगातार रहता रहा। He embraced them. He said, "This is for me." और वो गले लगाकर कहता है कि ये सभी मेरे लिए हैं। And he confessed they were strangers and pilgrims on this earth. और अब्राहम मान लिया कि हम पृथ्वी पर परदेशी और बाहरी लोग हैं। वो अच्छी तरह से जानता था कि उसके मृत्यु के बाद एक जीवन जरूर है। और वो जानता था परमेश्वर एक ऐसा जगह तैयार किया है। मेड बाय गॉड। और ऐसा शहर बनाया गया जो परमेश्वर के द्वारा। उसका मतलब यहाँ पर इस पृथ्वी पर थोड़े समय के लिए हम यहाँ पर ठहरे। परमानेंट रेसिडेंस ऑफ दिस अर्थ। हम यहाँ पर स्थायी तौर पर रहने के लिए यहाँ पर नहीं आए हैं। Our real home is heaven. हमारा सच का घर स्वर्ग में है। Jesus said there are mansions in heaven.
और यीशु कहता है कई ऐसे कमरे स्वर्ग में हैं और मैं वहां जा रहा हूं एक कमरा तैयार करने के लिए और मैं वापस आकर आप सभी को मेरे उस स्थान पर ले जाऊंगा जहां मैं हूं वहां पर आप भी वास करें and that's what Abraham believed. और वही अब्राहम विश्वास किया था और 14 आयत कहता है and they that say such things declare plainly that they seek a country. जो ऐसी बातें कहते हैं वे प्रकट करते हैं कि स्वदेश की खोज में वो लगातार हैं and truly if they had been mindful of that country from whence they came out they might have had opportunity to have returned और जिस देश से वे निकल आए थे यदि उसकी सुधि करते तो उन्हें लौट जाने का अवसर था they never wanted to go back to the ur of the chaldees वो कभी वापस नहीं जाना चाहते थे कसदियों के उस ऊर नगर even में even when he had difficulty कई ऐसे तकलीफें उनको सामना he करना पड़ा still did not think he'll go back to the ur of the वो कभी नहीं सोचा कसदियों की उर में मैं वापस चला जाऊंगा करके He went to Egypt. और वो मिस्र में जाता है He never went down to the Ur of the Chaldees मगर कसदियों के उर में वो कभी वापस नहीं God गया had called him out from there. और परमेश्वर ने वहीं से उसको बाहर निकाला था And he wanted him to dwell in Canaan. और वो चाहता था कि कनान में अब्राहम वास करे बट नाउ दे डिजायर अ बेटर कंट्री वर्स 16 और 16 पद कहता है कि एक बेहतर देश उत्तम देश दैट इज एन हेवनली कंट्री और हम देखते हैं कि वो एक स्वर्गीय देश के तौर पर फॉर गॉड इज नॉट अशेम्ड टू बी कॉल्ड देयर गॉड फॉर ही हैथ प्रिपेयर्ड फॉर देम अ सिटी इसलिए परमेश्वर उनका परमेश्वर कहलाने के लिए लज्जाता नहीं क्योंकि उसने उनके लिए एक नगर तैयार किया है सो इफ वी ऑल्सो अगर हम भी उसी प्रकार हैं तो, permanent home, अगर हम विश्वास करते हैं कि जहाँ पर हम रहते हैं वो हमारे लिए स्थायी जगह नहीं है बहुत ही थोड़े समय के लिए है real home is a heavenly country. हमारा सच का घर है जो स्वर्गीय देश treasures are in heaven. हमारे जो खजाने वो स्वर्ग में रखे गए हैं And if we do the same as Abraham did, जिस प्रकार अब्राहम किया अगर हम उसी God प्रकार will करते not हैं, be ashamed to call us his own. परमेश्वर कभी लज्जाएगा नहीं कहने के लिए कि ये हमारे हैं करके And he is preparing a city for us. और वो परमेश्वर हमारे लिए एक नगर को तैयार कर रहा है Then we come to Abraham's obedience again. फिर से एक बार अब्राहम के उस आज्ञा का पालन पर आते Abraham, when he was tried, offered up Isaac. और कहता है विश्वासी से अब्राहम ने परखे जाने में इसहाक को बलिदान चढ़ाया He that had received the promise offered up his only begotten son. और जिसने उस प्रतिज्ञा को पाया केवल अपने ही इकलौते पुत्र इसहाक को बलिदान किया See, actually, Isaac was the seed of promise. और हम देखते हैं इसहाक जो प्रतिज्ञा का एक वंश God said, through Isaac will I establish my kingdom on the face of the earth. और इसहाक के द्वारा मैं अपने राज्य को इस पृथ्वी के ऊपर स्थापित करूंगा said, Jesus would come as the seed of Isaac. और वो कहता है कि इसहाक के वंश के तौर पर यीशु मसीह आएगा God wanted to test Abraham. और सबसे पहले अब्राहम को परखना चाहता था परमेश्वर Isaac was a beloved child of Abraham. और इसहाक एक लौता के तौर पर हम देखते हैं अब्राहम का Of his old age. अपने बुढ़ापे का एक पुत्र only begotten son because his wife had conceived him. अपने एक लौते थे क्योंकि इसका जन्म अपने ही स्त्री के द्वारा हुआ था He loved Isaac as his own flesh. और इसहाक जिस प्रकार हंसता है हम देखते हैं कि अपने ही उस देह And को देखकर he had asked Ishmael to go out of the house because Sarah did not get along with Hagar. और हम देखते हैं इश्माइल को बाहर जाने की आज्ञा देता है जिस प्रकार हागार के साथ सारा नहीं रह पाती थी God agreed with her and said this son who is born of the flesh will not be heir with the son of promise और इस प्रकार परमेश्वर कहता है शरीर से जन्म लिया ये कभी प्रतिज्ञा के वंश के साथ रह नहीं सकता So Isaac was his only hope तो हम देखते हैं कि इसहाक केवल उस आशा के तौर पर going to be father of nations through Isaac. और इसहाक के द्वारा उस सारे जातियों का पिता होने के लिए जा रहा था God wanted to test Abraham. और परमेश्वर परखना चाहता था अब्राहम bring your son in Genesis 22. और वो कहता है कि इसहाक को मेरे पास ले आओ जिस प्रकार उत्पत्ति उसके 22वें अध्याय में And offer him up in the place where I'm going to show you. और जिस जगह में मैं दिखाना चाहता हूँ उस जगह में in उसको the night, बलिदान God spoke to Abraham. और रात को अब्राहम से बातें किया परमेश्वर ने Early in the morning he didn't want to wait and he didn't want to procrastinate he did obey the Lord immediately और हम देखते हैं कि भोर होने तक वो ठहरा नहीं उससे पहले ही उसकी आज्ञा पालन करते हुए इसहाक को लेकर निकला He did not even mention that to his wife because she would have been a stumbling block from taking Isaac and offering him up to God यहां तक कि उसने अपने पत्नी सारा को भी नहीं बताया क्योंकि सारा कभी एक रुकावट बन सकती है इसलिए so he offered up Isaac on Mount Moriah
मोरिया पहाड़ पर अब्राहम ने इसहाक का बलिदान किया and in verse 18 it said, और 18वें पद में कहता है For it was said that in Isaac shall thy seed be called, accounting that God was able to raise him up even from the dead, from whence also he received him in a figure. क्योंकि उसने मान लिया कि परमेश्वर सामर्थ्य है कि मरे हुओं में से जिलाए अथा उन्हीं में दृष्टांत की रीति में वह उन्हें फिर मिला। What was the greatest faith of Abraham? क्या था अब्राहम का सबसे बड़ा विश्वास? He believed. उसने विश्वास किया। God was able to raise up Isaac from the dead if he were to kill him on Mount Moriah. अगर मोरिया के पहाड़ पर मार डाला जाए फिर भी परमेश्वर सामर्थ्य है इसहाक को वहां से जिलाने के लिए, उस प्रकार उसने विश्वास किया। That's why he's called the father of faith. इसीलिए उसको कहते हैं विश्वासियों के पिता के तौर पर। Most difficult things Abraham was willing to do because he believed God that Isaac was his son of promise. सबसे मुश्किल बात करने के लिए वहां पर तैयार होता है, जिस प्रकार अपने प्रतिज्ञा का सबसे बड़ा पुत्र को वहां पर बलिदान करता है। In a figure, actually he got him back from the dead. परमेश्वर का वचन कहता अतः उन्हीं में से दृष्टांत के रीति पर वह उन्हें फिर मिला। Abraham offered his son to God. जब अब्राहम बलिदान किया परमेश्वर को अपने पुत्र को, God offered his son for the sins of the whole world. सारे जगत के पाप के लिए परमेश्वर ने अपने इकलौते पुत्र को बलिदान किया। That's why Jesus came. इसीलिए यीशु मसीह इस जगत में आया। Time is up again. समय एक और बार निकल चुकी है। आइए प्रार्थना करें। Father, we thank you so much. पिता हम धन्यवाद देते हैं कि तूने अपने पुत्र यीशु मसीह को दिया, sins of the world. जो इस सारे जगत के पाप को लिया। The Lamb of God. हम जानते हैं परमेश्वर के मेमने के तौर पर। Thank you, Lord Jesus, that not only did you die for us, but you raised again from the dead for us. हम धन्यवाद देते हैं यीशु कि न केवल तू हमारे लिए मरा मगर मुर्दों में से जी उठा और अभी हमारे लिए प्रार्थना कर रहा है। That's why we receive the victory of the Lord in every area of our life right now. इसीलिए इसी वक्त हर एक क्षेत्रों में हम विजयी होते हैं उसी के द्वारा ही। In Jesus name we pray. यीशु के नाम में प्रार्थना करते हैं। आमीन। God bless you and walk by faith and rejoice in Christ till we meet again. परमेश्वर आप सभी को आशीष दे और विश्वास में चलते रहें जब तक हम फिर से ना मिले। आनंदित रहें परमेश्वर में। His breath is in you. Arise, a mighty army. We arise.